Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, dear students. Welcome again to another session from COMSAT's Institute of Information Technology, Virtual Campus, Islamabad. As you know, we are continuing another lecture from the subject of Monetary and Fiscal Framework in Islamic Finance with the code of MBF 707. Today we are starting another session with the extension of Murabha and some related issues. We will discuss some important conclusions drawn. This lecture is in continuation of the last lecture. The topics which were left over, which could not be covered on account of time constraint in the last lecture, will be covered today. Very briefly, I will review what we have covered so far. In the last lecture, we discussed the significance of Murabaha. What is Murabaha? Very briefly, the cost price plus some addition made by the seller, a financier who purchases a durable product for his client, and he discloses his cost of purchasing the product, adds something as profit in terms of money, and then he finalizes the price, and this price is bargained in terms of time framework. In the current period, if the payment is made is relatively less than what is to be paid in the future on credit. We discussed its implications in the last lecture. Why the price, credit price, is to be higher than the spot price. There is difference of opinions. We discussed those difference of opinions, and the consensus is, the dominating view is, higher credit price is justified because of not the justification of time value of money, but the value of the product. Then we discuss some issues involved in Murabaha. Some of the issues we discussed and the others remain to be discussed today. For example, in the last lecture we discussed different pricing for cash and credit in detail, and then the use of interest rate as a benchmark, and CIBOR, which is the new invention in the financial structure of Pakistan. Previously, in the Western society, it already existed with the name of LIBOR, London Interbank Offer Rate. And CIBOR, Karachi Interbank Offer Rate, was introduced in the middle of 2000s. And this is now very frequently used as a reference point or as a benchmark to determine the final value of loan or final interest rate which is to be charged by the financial institutions. Unfortunately, this is also used as a benchmark for the transactions which are done in the line of Murabaha. We discussed the alternatives, what can be the alternatives, and the possible alternative. We discussed the invention or the development of different price indices which can be easily developed. Rather, they are being developed in the conventional setup. For example, if you visit the www.finance.gov.pk in the economic survey, which is a pre-budget document, you will find a number of price indices, and these price indices are now being developed not only the product wise, they are being developed sector wise, and an overall price index is also developed. For example, production index is also used as a proxy for the GDP. Same as the case if we are dealing with the manufacturing product, which is the subject matter of the Murabaha. We have to search
in which as to which category this product falls in, and then the index of that category can be used as a benchmark as a replacement of Kyber. Then we discuss the option of promise to purchase. If the client promised to purchase and the financial institution has purchased that product, the product has been arranged. Now suddenly the client backs out and he is reluctant to buy the product. Then how the system can make him fulfill his promise, fulfill his promise and buy the product which he promised to buy. Obviously, there is significance of promise in Islamic teachings. Ek hadith sharif hai ke la deena man la ahda lahu, ke uska koi deen nahi hai jo apna wada pura nahi karta. To isi tarah Islamic teachings mein wada pura karne ki talqeen ki gayi hai, aur wada pura na karne के क्या कॉन्सिक्वेंसेज हैं उनको तफसील से बयान किया गया है. वो हम यहाँ बे नहीं करेंगे, वो आप इस्लामियात में बड़ी तफसील से पढ़ चुके होंगे और सुन चुके होंगे. अक्सर आपने अपने बेसिक कोर्सेज में भी पढ़ा होगा कि वादे की इस्लाम में क्या, वादा पूरा करने की इस्लाम में क्या हैसियत है और इसकी कितनी इम्पोर्टेंस है, और वादा पूरा ना करने की वजह से इंसान की इंटेग्रिटी पर क्या असर होता है. Same is the case with the financial transaction which is being done in terms of murabaha. If a person does not fulfill his promise, his credit line is totally disturbed, and he is no more trustworthy client. And this history, may mark very badly on his financial history, and it won't be possible for him to grow and develop his business if he is planning to carry out his transactions in the future with the financial institutions. Islamic Fiqh Academy Jeddah has given some very important points, has developed after very long deliberations, has developed some very important points regarding the promise, and some particularly promise, and some related issues to the promise meeting the murabaha agreement and the contract. Number one, I share with you these findings. Number one, it should be one-sided promise. One-sided means that the client, it is client who promised or who should promise to buy, and then he should fulfill the promise, he should meet his promise. Number two, the promise must have caused the promise to incur some liabilities. Definitely, when the client promises to buy the commodity, in fact he must have created some liability. How that liability can be done? Some write-up, some security money, some guarantee, or some other arrangement wherein the promising party can be made bound to buy the product and fulfill his promise. If the promise is to purchase something, the actual sale must take place at the appointed time by exchange of offer and acceptance. A mere promise itself should not be taken as the concluded sale. This is a very important point. I read it again. If the promise is to purchase something, if the client promised to purchase the something, then the actual sale must take place at the appointed time. The time and whatever terms and conditions were agreed or promised by between the client and the financial institution. So a financial institution has done its job and the product has been arranged or purchased,
by the financial institution or the financial, then it is up to the client to meet his promise and buy the product at the appointed time. Now, in case the product is not made available at time, and that was the time when the need actually was raised by the client, and if the product is not made available on that particular time, and with the passage of time, the need is not so acute or so urgent as it was at the time which was decided or agreed between the two parties, then perhaps the issue may be referred to the court of law or some in Pakistan, the panchayat system, or if it is in the market there is market committee, so issue can be referred to the market committee or the court of law or whatever, but the issue needs to be resolved in terms of promise so that neither of the party suffers. Number four, if the promisor backs out of his promise, the court may force him either to purchase the commodity or pay actual damages to the seller. The actual damages will include the actual monetary loss suffered by him, but will not include the opportunity cost. Obviously, opportunity cost is the parallel price which is given up. What is opportunity cost? Just to remind you, just to recall you, if financier has invested, suppose, 100,000 in the purchasing of a computer, or 200,000 in order to purchase a photocopier machine. Now, the alternative could be either to, for example, in case of 200,000 price paid for the photocopier machine, the opportunity cost, the alternative is that the financial institution could have purchased something else by paying the 200,000 rupees, maybe two laptops, two computers, or some other durable items by which he could fulfill the need of some other clients. But the financial institution arranged this photocopy machine for a particular client who is now backing out from his promise. Now, this is the opportunity cost. But, you know, this is not the 100% loss incurred to the financial institution if the promisor is client and client backs out due to certain circumstances. So, therefore, how it will be decided? The matter may be referred to the court of law or the market committee, or who can intervene, who can function as arbiter, and they can decide to what extent the damage can be recovered, whether a financial institution can arrange some alternative client by virtue of which the damage can be controlled, or the promisor, the client who is backing out, make some arrangement for quite some time to buy it again, or whatever the issues are brought. Anyways, the loss, if incurred because of the backing out from the promise of the client, must be recovered, and the court of law will decide the genuineness, number one. Number two, the genuineness of the circumstances because of which the promisor is now backing out. तो ये मामला जो है वो कोर्ट ऑफ लॉ जो है वो इसका डिसीजन ले सकती है, और इसका जो भी मुनासिब हल हो डैमेज को कंपनसेट करने के लिए, लॉस को कंपनसेट करने के लिए, वो कोर्ट ऑफ लॉ डिसाइड कर सकती है, और डिसीजन जो है फिर दोनों पार्टीज के ऊपर बाइंडिंग होता है. नाउ वी मूव ऑन टू the securities against Muraba price. Before I move on to this topic, very quickly review what we have done so far in the line of some issues involved in Muraba
sale or Muraba as mode of finance. Number one, we discussed different pricing for cash and credit. We discussed the use of interest rate as a benchmark and what can be the alternative. Three, we discuss the issues which may arise due to promise to purchase and somehow the promise is not being fulfilled. I share with you the contribution, great contribution of Islamic Fiqh Academy Jeddah regarding this issue. Now we are moving in a sequence of some issues related to Muraba. The fourth one, this is securities against Muraba price. Security against Muraba price. It is permissible for a client to furnish a security at earlier stages after Muraba price is determined. It can be mortgage, for example. Mortgage is very commonly used in conventional financial system, banking system. It's a very important functionary of the monetary policy in any economy. In case of Muraba, the bank can ask for the security. It can be personal guarantee, it can be something used as a collateral, it can be the same product being used at mortgage in addition to some other product or the same product. Now this product, generally value of such a product, I think it should not be less than the product which is being the subject matter of the Muraba. In terms of value, at least its price should be equal to the product under Muraba. It can also be a third party guarantee. For example, some friends, relatives or some other banks may come in the way, or some other financier or some dignitaries from the society, or some affluent people from the society can also give the guarantee, or some people who have good name and fame can also be the guarantor as a third party in Muraba agreement. Number five, penalty of default. In Muraba, if the buyer defaults due to certain reason, may be genuine reason, may be intentionally he made some mistake and because of which he is unable to retire his loan or money, or he is unable to pay back his installments. So what penalty can be imposed upon him? Again, there is difference of opinion. One option is the penalty may be equal to the profit given by that bank to its depositors during the period of default. Since financial institution is functioning as investor as well as the agent of the depositors, so actually financial institutions can also be considered as financial intermediaries. So if they are functioning as expert, on one side depositor deposit their money and the depositors know this, their amount of money is to be invested somewhere by the financial institution, and financial institution after earning profit on different avenues of the investment, this profit earning will be shared with the depositors, and in case of loss, obviously the loss is also to be shared with the depositors. Now if on the other side, when financial institution has invested money and purchased some durable item and handed over it to the another client who is to be the buyer of the product, and somehow he defaults. In fact, the default of the client is in a way default of the banking
institution or financial institution, the financier, because financier has to meet its targets, which are on the side of depositors. So one opinion is, since financial institution is unable to receive profit money or even the price, actual price of the product, so this compensation or the damage claim should be equal to the damage made. And what is the damage made? The depositors are unable to receive their share in the profit earning. Why? Because the client who purchased the product under Murabhai agreement is defaulting. So by mistake or due to the reasons, it is genuine and it is determined that the penalty should be imposed on the client who purchased the product, then how much penalty should be imposed? So one opinion is that this penalty should be equal to the profit which has not been paid to the depositors on account of the defaulting activity on the part of the client. Some fuqaha are of the view that it should be given time. The defaulting client should be given time. The penalty should be avoided. It should not be imposed any penalty. But there are some fuqaha are of the view that this penalty should be in the form of charity, that he should contribute in terms of charity. The amount of money should be recovered, and it should not be more than what has been promised. First, he should be given time to recover, he should be given relief if the default is for certain genuine reasons, not because of his intention or his mistake or his carelessness or some other things which were actually in his control, but he could not manage it, he did not manage it, and he did not control the damage, and he defaulted just because the payment was made by the financial institution and it was not his own money. So if he thinks like this, then the penalty is of course inevitable. And if is due to certain genuine reasons, the financial institutions may give him relief, may give him some time to recover, and by the time he recovers, the financial institution may not impose any penalty. This is one of the opinions as well from scholars. And another opinion is that the penalty, when he pays, and the penalty should be some amount of money which is to be deposited in terms of charity, and this amount of charity is not lawful to be consumed by the financial institution itself or by the financier itself. The financier or the financial institution will receive this money in the line of charity, and this charity, this money or charity is for some needy people. It can be for, as we discussed in the last lecture, this charity money can be for some deserving institution, maybe some hospital, some needy patients, some people who are really poor, have-nots, who lack resources, or some other people who really deserve, who are really deprived of resources. Well, students, this is regarding penalty of the default. Discount on earlier payment, this is another point. Now, suppose the client who has purchased the product from the financial institution, his financial conditions improve
during the time of payment, and though the maturity period is not yet reached, suppose the payment is due in installments to be paid in 5 years, but after 1 year his economic conditions, his financial conditions turn out to be favorable for him, he earns some money, he intends to deposit this money and get rid of the financial liability. If so, is there any penalty, any problem with him, or some relief can be given by the financial institution, by the seller, to the buyer, purchaser, under murabaha arrangement? The dominating view is that it is up to the creditor, the financier, the financial institution. अब ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन पे डिपेंड करता है कि वो अगर चाहें तो क्लाइंट को, बायर को रिलीफ दे दें, उसके इंस्टॉलमेंट में कुछ कमी कर दें, प्राइस जो एग्रीड है जो कि एट द टाइम ऑफ डिलीवरी ऑफ द प्रोडक्ट एग्रीमेंट हुआ है, उस प्राइस में वो कमी करना चाहें, कोई डिस्काउंट कर दें 1-2-3% 4% जितने भी वो चाहें, अपनी फाइनेंशियल पोजीशन को डिस्टर्ब किए बगैर या अपने आप को नुकसान पहुंचाए बगैर वो अगर चाहें फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या क्रेडिटर वो उसको रिलीफ दे सकते हैं. लेकिन ऑन द पार्ट ऑफ क्रेडिट, ऑन द पार्ट ऑफ डेटर जो कि किस्तें वापस कर रहा है, जो कि प्राइस वापस कर रहा है, उसके ऊपर ये लाजिम नहीं, ही कैन नॉट कंपेल फाइनेंशियर और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन टू गेट रिलीफ, ही कैन नॉट कंपेल. देयरफॉर इट इज द बॉल इज इन द कोर्ट ऑफ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन. इफ दे वांट दे कैन गिव रिलीफ, if they don't want to give relief, up to them, up to their circumstances. Well students, now I will share with you some basic mistakes in murabaha financing, the mistakes which are observed in the line of murabaha trading arrangement, or more murabaha as mode of finance. Some financial institutions are using murabaha for financing overhead expenses of a firm or company, like paying salaries of their staff, paying the bills of electricity, utility, gas and water and other day-to-day expenses, and they are also using this mode of finance as a source to set off their debts, to pay back their debts which are payable to some other party. Now another point, use of funds fictitiously documented commodity controlled by direct purchase, checking invoices, physical inspection. Now how is this being done? The first point, actually second point, provides us the way out. The first point is the issue. What is the issue? Dear students, as I have been mentioning repeatedly, honesty, whether the person is Muslim, Christian, Jew, Hindu, or the person from any religion, honesty is something which is the attitude training, which is the training of behavior, and this training actually is intuitively developed from the circumstances the person has grown up.
Now, in the circumstances where the person is grown up, his habits, his attitude towards others, his behavior towards others, if he is dishonest, he will remain dishonest, whether he is Muslim, Christian, or anyone. And this dishonesty actually destroys so many things. Business, his the person's repute, and even if a person is not honest and he is working as a shopkeeper or he is working as a businessman, the time comes when people don't people buy his or their product with very grain of salt, with very care. Even if the product may be of good quality, but because of the bad image and the bad name of the company or the organization, business organization, people will look into the product very, very carefully, and they will be very sensitive while buying the product. So therefore, the dishonesty, although provides temporary relief in the short run, but in the long run, this may be very dangerous. People generally follow short-term approach. They prepare fake documents. They somehow manage to get money or finances from the financial institutions by one way or the other, and then they use these finances not for the purpose which they specified in the documents. Rather, they use these finances for some other purposes in order to avoid, in order to get out of their financial difficult situations, the financial constraints. And one of these financial constraints are the liquidity. Now, this liquidity, cash flows problem, and the financial constraints, generally businesses can overcome these constraints if they somehow manage to arrange money or monetary resources. And some of the businesses, unfortunately, have considered murabha as an easy approach to arrange money in order to get relief, in order to overcome their financial constraints, or in order to remove the problem of cash flows. This is very unfortunate. So instead of spending their own monetary resources on the billing of electricity, billing of other utility bills, and the payment of wages, salaries to their staff, they prefer their own monetary resources to reinvest, or invest somewhere else, reinvest in the same business, or invest somewhere else, but they don't carry the burden of these day-to-day expenses on themselves. Instead, they find out some way, and that way is, one of the ways is murabha. तो लोग इसको मुराबा को इस तरह से मिसयूज़ भी करते हैं, और ये एक, लेकिन इसमें यकीनी तौर पे अगेन मैं कहूँगा कि एक हलाल चीज़ ज़िम्मेदार नहीं होती. एक चीज़ जो जायज़ है, मुराबा, जो कि एक परमिटेड मोड ऑफ फाइनेंस के तौर पे काम कर रहा है, अगरचे ये सेल है, लेकिन ट्रेडिंग मोड ऑफ फाइनेंस के तौर पे काम कर रहा है, तो हम ये नहीं कहेंगे कि इसमें मुराबा कसूरवार है. इसमें जितना भी ऑनेस्ट सिस्टम क्यों ना हो, जितना ही स्ट्रिक्ट सिस्टम क्यों ना हो, आज अगर लोगों ने ये ठान लिया है कि उन्होंने धोखा करना है और पैसे के नाम पे, तो बहुत आसान है कि लोग हर चीज़ अपने एक साइड पे रख के, ईमान, ईमान और अपने नेम और फेम भी साइड पे रख के पैसे के लिए बहुत कुछ कर गुजरने के लिए तैयार होते हैं. दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट. उसके बाद माय डियर स्टूडेंट्स, ये जो फंड्स जो कि फिक्टिशियसली जनरेट होते हैं, पर्पस
ऑफ बॉरिंग कुछ और होता है, पर्पज ऑफ बाइंग कमोडिटी कुछ और होता है. इसका आमतौर पे लोग फिक्टिशियसली इस तरह भी करते हैं कि वो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को ये शो करते हैं, उनके फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के अंदर कुछ उनके फ्रेंड्स होते हैं, रिलेटिव्स होते हैं, वो उनकी हेल्प करते हैं इस सेंस में कि जो उनके पास मशीनरी या ड्यूरेबल प्रोडक्ट्स पहले से पड़ी होती हैं, रखी होती हैं, वो उसकी डॉक्यूमेंटेशन दोबारा से करवा के ये शो करते हैं कि इस क्लाइंट ने ये प्रोडक्ट परचेज कर ली हैं और इसकी मार्केट में प्राइस ये थी, तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन इसमें अपना प्रॉफिट ऐड करके मुराबा के नाम से इसको मोड ऑफ फाइनेंस में ले आए. तो इस तरीके से उनको पेमेंट हो जाती है डायरेक्टली या किसी और थर्ड पार्टी को जिसके साथ अगेन अंडरस्टैंडिंग होती है, वहाँ से वो फाइनेंसेस उस बिजनेस को मिल जाते हैं वापस, और इस तरीके से वो अपनी डे टू डे जो कैश नीड्स हैं उसको पूरा करते हैं. इसका कंट्रोल करने का एक तरीका तो ये है कि डॉक्यूमेंटेशन स्ट्रिक्ट की जाए, और डॉक्यूमेंटेशन करने वाले जो ऑफिसर्स हैं, जो एम्प्लॉई हैं, उनकी मॉनिटरिंग की जाए. आजकल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, कुछ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस अपनी इंटेलिजेंस यूज़ करते हैं, इंटेलिजेंस की सर्विसेज हायर करते हैं जिसके ज़रिए से वो अपने क्लाइंट को ट्रैक करते हैं. ट्रैक मैं कह रहा हूँ, ट्रैप नहीं, बल्कि कुछ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस में ऐसे लोग भी हैं जो ट्रैप भी करते हैं. तो लेकिन ये जो ट्रैकिंग सिस्टम है, ट्रैकिंग सिस्टम से क्लाइंट की जो कि मुराबा अरेंजमेंट में आ रहा है उसकी मॉनिटरिंग की जा सकती है, और कुछ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस कर भी रहे हैं, नाम लेना मुनासिब नहीं है, उनकी रेगुलरली या ओकेजनली उनकी इनवॉइसेस भी या रेंडमली अक्रॉस डिफरेंट क्लाइंट्स उनकी इनवॉइसेस चेक की जा सकती हैं कि एक्चुअली प्रोडक्ट परचेज हुई भी हैं या नहीं हुई. अगर हुई हैं तो उनकी प्रॉपर वेरिफिकेशन करना इनवॉइसेस की बाय रिसीट नंबर, बाय वाउचर नंबर वगैरह हर चीज़ से. एक और जो तरीका है वो ये है कि फिज़िकल इंस्पेक्शन ऑन द स्पॉट, यानी जो फाइनेंशियर है उसके पास ये अख्तियार है कि वो इस चीज़ को आउटसोर्स कर दे या अपने ही एजेंट्स को और अपने ही एम्प्लॉयज़ को फिज़िकल इंस्पेक्शन के लिए भेजे कि वाकई ये प्रोडक्ट जो मशीनरी जिसका नाम दर्ज है इन मुराबा वो परचेज़ की गई है या नहीं की गई. लेकिन तमाम चीज़ों के बावजूद जो मेरा ख़्याल है एक बेहतरीन इसका सलूशन है वो दो हैं. नंबर वन, देखें फाइनेंशियल सिस्टम इस सोसाइटी से अलग थलग नहीं है. बहुत सारे जो फाइनेंस के एक्सपर्ट्स हैं, जिनको जो बहुत बड़े बड़े एक्सपर्ट्स हैं, वो कहते हैं कि फाइनेंस जो है या फाइनेंस का जो सब्जेक्ट है इसकी स्टडी इस पर्सपेक्टिव में अब पहुंच गई है कि ह्यूमन फलाह के लिए फाइनेंशियल एक्टिविटी, जितनी भी फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ हैं, जो कुछ भी उनके अंदर ऑब्जेक्टिव होता है, अल्टीमेटली वो एक पर्सन, एक इंडिविजुअल, एक सोसाइटी, एक कम्युनिटी के लिए टारगेट होता है. तो बुनियादी तौर पे अगर कमोडिटीज़ इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के पर्सपेक्टिव में, कमोडिटीज़ के प्रोडक्शन के पर्सपेक्टिव में जो भी एक्टिविटी हो रही है वो इंसानियत के लिए है, इसलिए इंसानियत के नाम से धोखा नहीं होना चाहिए. तो जब फलाह है तो फिर हमारा जो इस वक्त सोशल सेटअप है, जो हमारी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस के अंदर जो सब्जेक्ट पढ़ाए जा रहे हैं उसमें अखलाकियात का सबक जो है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है, एथिक्स. मेरा ख्याल है कि अब टाइम ये आ गया है कि लोग चूँकि मज़हब, इस्लामियात, इस्लामिक स्टडीज़ का नाम सुन के
क्योंकि कुछ मुल्कों ने ऐसा प्रोपेगेंडा किया है इस्लाम के नाम पर कि इस्लाम में इस्लाम सिर्फ दहशतगर्द पैदा करता है, उससे उसके मुकाबले में हमें ज़्यादा तवज्जो एथिक्स पे देनी चाहिए। यकीनन इस्लाम एथिक्स सिखाता है, इस्लाम आदाब ज़िंदगी सिखाता है, वो टीचिंग्स वो बचपन से ही स्कूल लेवल से ही, उस पर मेरा ख्याल है कि हमारे जो एजुकेशन सिस्टम को चलाने वाले लोग हैं प्राइवेट सेक्टर या गवर्नमेंट, उनको एथिक्स पे बहुत ज़्यादा जोर देना चाहिए, क्योंकि एथिक्स ही दरअसल किसी माशरे की तरक्की का सबब बनते हैं। अगर अनएथिकल प्रैक्टिसेस में पूरी कौम डूब जाएगी तो फिर यही होगा कि जब हम सिग्नल पे खड़े होंगे तो हम ये परवाह नहीं करेंगे कि हमारे लिए कोई दूसरा कितनी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट पे कर रहा है, जब हम उसको डिस्टर्ब करते हुए तेज़ी से आगे निकलने की कोशिश करते हैं उसका भी टाइम ज़ाया करवाते हैं, तो ही इज़ पेइंग लॉट ऑफ इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। तो इस चीज़ का मेरा ख्याल एक तो ये, दूसरा यानी पहला जो पॉइंट मैंने बताया, पहला इसका हल जो प्रेफरेबल है कि मैंने कहा कि इस्लामिक फाइनेंशियल सिस्टम बाकी सिस्टम से कोई अलग थलग चीज़ नहीं है, क्योंकि यही लोग यही हम लोग ही हैं जिन्होंने ये इस्लामिक फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ को फेस करना है, इससे बेनिफिट करना है, इसके ज़रिए से अपने रोज़मर्रा मुआशी मामलात फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ को आगे लेकर चलना है। तो क्योंकि सोसाइटी इसके साथ लिंक है इसलिए एथिक्स पे हमें तवज्जो देनी चाहिए, और ये एथिक्स जो हैं ये ओवरनाइट नहीं आते, ये माँ की गोद से स्टार्ट होते हैं स्कूल, और स्कूल के बाद जब बच्चा ग्रेजुएट होकर निकलता है प्राइमरी लेवल से मैट्रिक लेवल का हो या उसने हायर एजुकेशन की तरफ गया हो, अगर उसने एजुकेशन ली है और उसमें एथिक्स नहीं है तो फिर ये मामला इसी तरह चलता रहेगा। तो मेरा ख्याल है कि हमें नेशनल लेवल पे एथिक्स की इम्प्रूवमेंट डेवलपमेंट उसके सोर्सेज उसका तरीक़ाकार अरेंजमेंट पे तवज्जो देनी चाहिए, नंबर वन। नंबर टू, ये इशू क्यों अराइज होते हैं, व्हाई क्लाइंट इज सक्सेसफुल इन डिसीविंग, के अंडर मुराबा अरेंजमेंट सम हाउ ही मैनेज टू अरेंज फाइनेंसेस टू फैसिलिटेट हिज कैश फ्लो कंस्ट्रेंट्स। उसकी रीज़न ये है कि जो मुराबा की एक सबसे बड़ी शर्त है पोजेशन ओनरशिप, यानी जो सेलर है जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो चीज़ परचेज करता है क्लाइंट को देने के लिए, ये जो ऑप्शन दे देना है क्लाइंट को कि वो परचेज कर ले और इनवॉइसेस जमा करा दे, ये एक दिस इज जस्ट लाइक ओपनिंग बैक डोर ऑफ करप्शन। इसका सदभाव इस तरह हो सकता है कि क्लाइंट की रिक्वायरमेंट की स्पेसिफिकेशन ले ली जाए, उन रिक्वायरमेंट्स के मुताबिक प्रोडक्ट उसको परचेज करके दिखा दी जाए, देन लेटर ऑन द प्रोडक्ट शुड बी हैंडेड ओवर टू द क्लाइंट। और मेरा ख्याल है कि ये इशू जो है काफ़ी हद तक रिजॉल्व हो जाएगा अगर हम ये तरीक़ाकार फॉलो करें। कंटिन्यूइंग विद द बेसिक मिस्टेक्स, एक और मिस्टेक की तरफ, पैकेज ऑफ डिफरेंट कॉन्ट्रैक्ट्स विच कम इन टू प्ले वन आफ्टर अनदर एट देयर रेस्पेक्टिव स्टेजेस। इसी तरह इंटरनेशनल कमोडिटी ट्रांजेक्शन आर ऑफन रिसॉर्टेड टू लिक्विडिटी मैनेजमेंट फॉरवर्ड और शॉर्ट सेल प्रैक्टिसेस, इससे भी इश्यूज होते हैं क्योंकि जब शॉर्ट सेल और फॉरवर्ड सेल जब इस तरह की एक्टिविटीज़ में हम इन्वॉल्व होते हैं तो फिर ये बिल्कुल ऐसे हो जाता है कि जैसे बाय अलल बाय, जो कि इस्लाम में जायज़ नहीं है कि एक ट्रांजैक्शन आपने की हुई है उसके ऊपर एक और ट्रांजैक्शन, अभी पहली ट्रांजैक्शन कंप्लीट नहीं हुई उसके ऊपर एक और ट्रांजैक्शन, यानी जो कमोडिटी
क्लाइंट परचेज कर रहा है वो आगे फर्दर इसको सेल करने का पहले से एग्रीमेंट करके बैठा है, और उसने जो प्राइस का एग्रीमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के साथ है उसमें अपनी एक प्राइस डेवलप करके कुछ और ऐड करके प्रोपोर्शन वो इसको एक और ट्रांजैक्शन के नाम से मुकम्मल करके बैठा है। इसी तरह आगे तीसरा जो क्लाइंट है, दूसरा क्लाइंट जो है वो तीसरे क्लाइंट के साथ अपना एक एग्रीमेंट करके बैठा है। ये इस्लामिक फाइनेंशियल सिस्टम के अंदर प्रोहिबिटेड है। इसको कहते हैं बाई अलल बाई, यानी ट्रेड ओवर ट्रेड, ट्रांजैक्शन ओवर ट्रांजैक्शन, ये इट इज़ नॉट अलाउड। और ये ख़ास तौर पे देखने में आया है कि इंटरनेशनल कमोडिटी से रिलेटेड जो ट्रांजैक्शन होती हैं उसमें ये इश्यूज सामने आए हैं। इसके बाद हम कंक्लूजन्स की तरफ आते हैं। डियर स्टूडेंट्स, ये जो कंक्लूजन्स मैं डिस्कस करने लगा हूँ आपके साथ, ये मुराबहा का टॉपिक जो हमने स्टार्ट किया था, पहली डेफिनेशन से लेकर अब तक जो हमने पढ़ा है मुराबहा के बारे में, आज हम उसको कंक्लूड कर रहे हैं। इसलिए ये कंक्लूजन्स थोड़े से एक्सटेंडेड होंगे और ये बहुत ज़रूरी है ताकि एक पूरा रिव्यू हो जाए कि मुराबहा किन किन चीज़ों को कवर करता है और इसकी सिग्निफिकेंस क्या है। मुराबहा इज़ नॉट ए मोड ऑफ फाइनेंसिंग इन इट्स ओरिजिन। ये हमें समझ जाना चाहिए कि मुराबहा फिर क्या है। ये सिंपली एक सेल कॉन्ट्रैक्ट है, सेल है जो कि ट्रांजैक्शन है जो कि कॉस्ट प्लस प्रिंसिपल के ऊपर है, यानी कॉस्ट पेड बाय द ओरिजिनल बायर, और उसमें वो फिर जो कुछ ऐड करके आगे बेचता है जिस प्राइस के ऊपर, वो मुराबहा है, उसका मुनाफा है। तो नंबर टू, व्हाइल अप्रूविंग मुराबहा फैसिलिटी द सैंक्शनिंग अथॉरिटी मस्ट मेक श्योर दैट द क्लाइंट रियली इंटेंड्स टू परचेज कमोडिटी विच मे बी सब्जेक्ट मैटर ऑफ मुराबहा। इस बात को इंश्योर किया जाए, पेपर वर्क मुकम्मल करना चाहिए, उसमें कोई चीज़ अगेंस्ट जेन्युइननेस नहीं होनी चाहिए ताकि किसी किस्म का झगड़ा ना हो, किसी किस्म की ये ट्रांजैक्शन ओवर ट्रांजैक्शन के इश्यूज ना आए और क्लाइंट की नीड प्रॉपरली फुलफिल हो। और जिस पर्पज़ के लिए मुराबहा किया जा रहा है, मुराबहा एज ए मोड ऑफ फाइनेंस यूज़ किया जा रहा है, वो पर्पज़ अचीव हो। नो मुराबहा कैन बी इफेक्टेड फॉर ओवरहेड एक्सपेंसेस। हमने बड़ी डिटेल से डिस्कस किया कि ऐसा क्यों होता है, लोग किस तरह से डॉच करके ओवरहेड एक्सपेंसेस के लिए करते हैं जो कि ये जायज़ नहीं है। इट इज़ द फॉरमोस्ट कंडीशन फॉर द वैलिडिटी ऑफ द मुराबहा दैट द कमोडिटी कम्स इन द ओनरशिप। ये मैंने अभी डिस्कस किया कि अगर कमोडिटी फिजिकल पोजेशन में नहीं आती या कंस्ट्रक्शन के प्रोसेस में है और कंस्ट्रक्शन और फिर भी क्लियर है क्योंकि पोजेशन में है, अगर कंस्ट्रक्शन के प्रोसेस में है तो हर चीज़ विजिबल है कि ये चीज़ बन रही है, ऑन ग्राउंड चीज़ मौजूद है, फिजिकल है, इंस्पेक्शन उसकी की जा सकती है, तो ये चीज़ होना बहुत ज़रूरी है। या पोजेशन ओनरशिप या कंस्ट्रक्शन के प्रोसेस में या मेकिंग के प्रोसेस में वो मौजूद हो। तो देयर शुड बी अ टाइम इन विच द रिस्क ऑफ कमोडिटी इज़ बॉर्न बाई द फाइनेंशियर विदाउट हैविंग इट्स ओनरशिप और अज्यूमिंग द रिस्क ऑफ द कमोडिटी दाउ फॉर शॉर्ट वाइल द ट्रांजेक्शन इज नॉट एक्सेप्टेबल टू शरिया एंड द प्रॉफिट अक्रूइंग देयर ऑन इज़ नॉट हलाल। उसके बाद नंबर फाइव, द बेस्ट वे टू इफेक्ट मुराबहा इज दैट फाइनेंशियर हिमसेल्फ परचेज अ कमोडिटी डायरेक्टली फ्राम द सप्लायर। ये हम पहले भी बड़ी डिटेल से डिस्कस कर चुके हैं। उसके बाद
If in cases of genuine need, the financier appoints a client, his agent to purchase the commodity on his behalf, इसमें कोई मज़ाक़ा नहीं है, इसमें कोई मसला नहीं है कि अगर किसी क्लाइंट को प्रोडक्ट चाहिए, परचेज करना चाहता है और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के नोटिस में लेके आता है या फाइनेंशियर को बताता है कि ये प्रोडक्ट, ये स्पेसिफिकेशन है, यहाँ अवेलेबल है और वो इस तरह से परचेज कर सकता है, तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन उसको एक प्रिंसिपल के तौर पे एजेंट का रोल दे सकते हैं और वो ये रोल, उसका जो एजेंट का रोल है, ये उसके बायर के रोल से क्लियरली डिफरेंट होना चाहिए, क्योंकि इसमें लायबिलिटी बाद में ट्रांसफ़र होती है जब वो बाय कर लेता है, उससे पहले वो एजेंट का रोल है जिसमें वो एज एजेंट फी ले भी सकता है, नहीं भी ले सकता, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग पे है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के। तो बहरहाल एक फैसिलिटी मौजूद है, अगेन मैं कहूँगा कि एथिक्स प्ले वेरी इंपॉर्टेंट रोल, अगर यहाँ जब वो एजेंट के तौर पर काम कर रहा है और उसको पता है कि बाद में ही हिमसेल्फ इज़ द बायर, तो फिर वो वाइल परफॉर्मिंग हिज रोल एज एजेंट ही कैन प्ले एनी ट्रिक इफ ही इज डिसऑनेस्ट। तो अगेन द एथिक्स, और एथिक्स कोई नई चीज नहीं है, हर मजहब में है, हर ये अखलाकियात का, इंसानियत, इंसानी अखलाकियात का एक बुनियादी जुज है एथिक, कि आप किसी को धोखा ना दें, ये हर मजहब में है। हम देखें कि वेस्टर्न सोसाइटी की कंसिस्टेंट ग्रोथ, जो एडवांस कंट्रीज की कंसिस्टेंट ग्रोथ में सबसे बड़ी चीज़ है वो एथिक्स, एथिकल वैल्यूज़ हैं, रूल्स रेगुलेशंस की पाबंदी है, कवायद पर अमल करना है। ऐसा नहीं है कि एक ट्रेडिशनल एग्जांपल जो दी जाती है कि रेड सिग्नल पे अगर पुलिस मैन है, ट्रैफिक पुलिस है, तो वो उसको अबाइड बाई करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा, ऐसा सोचना क्रिमिनल एक्ट है वेस्टर्न सोसाइटी के अंदर। इसलिए ऐसा, ये उनकी डोमिनेंस, इकोनॉमिक डोमिनेंस में भी सबसे बड़ी वजह यही है कि रूल्स रेगुलेशंस की पाबंदी करना और एथिक्स का ख्याल रखना, इंसानियत का एहतराम करना। उनके अपने मुल्कों में एक दूसरे का एहतराम मौजूद है, एक दूसरे के राइट्स का ख्याल रखना मौजूद है, बात करने से पहले एक्सक्यूज़ मी कहना, थैंक यू ख़ास तौर पे करना। हमारे माशरे में देखें, ये छोटी सी एक बात है कि आपको कोई रास्ता दे तो आप उसका शुक्रिया अदा करें, शुक्रिया अदा करना एक इतनी अच्छी आदत है और एथिक्स का एक बुनियादी लेसन है कि जिससे आप देखें आपस की मोहब्बत कितनी बढ़ती है। और इस्लाम में, इस्लामिक टीचिंग में अस्सलाम वालेकुम के नाम से और इसी तरह हर स्टेप पे जो कलमात सिखाए जाते हैं उससे आपस में मोहब्बत मुरव्वत बढ़ती है। चले किसी पर्सपेक्टिव में भी एथिक्स आने चाहिए, और अगर एथिक्स हैं तो फिर ये मुराबा जैसे मोड ऑफ फाइनेंस को मिसयूज़ नहीं किया जा सकता। इन ऑर्डर टू एश्योर दैट द परचेजर विल पे द प्राइस प्रॉम्प्टली, ही मस्ट गिव द अंडरटेकिंग, और इस अंडरटेकिंग पे फॉर सर्टेनिटी फॉर द इम्प्लीमेंटेशन सिग्नेचर होने चाहिए, दो विटनेस हों, पूरा एक लीगल प्रोसेस मुकम्मल किया जाए ताकि किसी किस्म की कोई अनटूवर्ड सिचुएशन अराइज ना हो। इन केस ऑफ अर्ली पेमेंट नो रिबेट कैन बी क्लेम्ड बाय द क्लाइंट। हाँ, ये इंस्टीट्यूशन पे है कि वो अपना ऑप्शन यूज़ करे और अपनी तरफ से कुछ फॉरगो करना चाहे, लेकिन ये प्री कंडीशन नहीं होती, इसको विदाउट मेकिंग इट प्री कंडीशन। अगर ऐसी सिचुएशन अराइज होती है तो यकीनी तौर पे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या फाइनेंशियर जो है उसके पास एक राइट है
कि वो इसको एंटरटेन करे या ना करे ये उसके ऊपर है. तो डियर स्टूडेंट्स, लेट अस नाउ सम अप. हमने मुराबहा का टॉपिक पिछले लेक्चर में स्टार्ट किया और उसके बेसिक प्रिंसिपल्स, उसकी डेफिनेशन, फिक लिटरेचर में उसकी क्या डेफिनेशन है, और फिर ये कैसे मुराबहा जो है वो सेल से मोड ऑफ फाइनेंस में कैसे कन्वर्ट हुआ, फिर कहाँ कहाँ इसकी एप्लीकेशन हो सकती है. मुराबहा एक ऐसा सोर्स है, ख़ास तौर पे अगर कोई शख्स अफोर्ड नहीं कर सकता किसी प्रोडक्ट को, तो इसमें जो क्रेडिट की पेमेंट की सहूलत है वो इसको एक अच्छा मोड ऑफ फाइनेंस के तौर पे सामने लेके आया है. और मेरा ख्याल है, जिस तरह कहते हैं कि इन्वेंशन नेसेसिटी इज़ द मदर ऑफ इन्वेंशन, तो यकीनी तौर पे फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ में इस बात की ज़रूरत थी कोई ऐसा अरेंजमेंट हो सके जिसमें सूद जैसी लानत से बचने के लिए एक ऐसा अल्टरनेटिव हो जिसमें क्लाइंट जो है या कंज्यूमर जो है वो अगर अफोर्ड नहीं कर सकता तो वो एक एग्रीमेंट के साथ इंस्टॉलमेंट में, क्रेडिट में इसकी प्राइस पे कर सके उस प्रोडक्ट की जो उसकी ज़रूरत है. और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जिनके पास लोगों का पैसा है वो इस पैसे को एक फलाह के लिए इस्तेमाल कर सकें, और यकीनन ये एक फलाह है, एक फैसिलिटी है, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को डायनामिकली आगे बढ़ाने का एक ज़रिया है. फिर हमने डिस्कस किया कुछ इश्यूज़ जो कि मुराबहा में इन्वॉल्व होते हैं, जैसे कि क्रेडिट में ज़्यादा पेमेंट होगी, कैश में कम पेमेंट होगी, उसकी रीजंस हैं. और वो मोस्टली डोमिनेटिंग व्यू ये है कि क्रेडिट पेमेंट में ज़्यादा प्राइस चार्ज करना कोई इशू नहीं है, ये जस्टिफाइड है. लेकिन मैंने यहाँ पे आपको एक सजेस्ट किया कि जो बेंचमार्क के तौर पर मुनाफा जो मुराबहा जो डिटरमिन करने के लिए काइबर यूज़ होता है या लाइबर हम यूज़ करते हैं इंटरनेशनली, उसके अल्टरनेटिव के तौर पे हम डिफरेंट प्राइस इंडेक्सेस कंस्ट्रक्ट करते हैं, बिल्ड करते हैं. तो उनमें से जो रेलेवेंट इंडेक्स है उसको एज ए बेंचमार्क अगर यूज़ किया जाए तो ये काइबर और लाइबर के मुकाबले में बेहतर ऑप्शन के तौर पर यूज़ हो सकता है. इसके बाद हमने डिस्कस किया कि प्रॉमिस, अगर बायर ने प्रॉमिस किया है लेकिन उसके कुछ सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं या उसकी इंटेंशन चेंज हो गई है या कुछ, तो उस प्रॉमिस को कोशिश की जाए इस्लामिक प्रिंसिपल्स के मुताबिक प्रॉमिस पूरा किया जाए, क्योंकि वादा की बहुत अहमियत है. इस्लामिक फिक एकेडमी जद्दा का मैंने हवाला दिया, उन्होंने इसके ऊपर ख़ास रिसर्च की है, उनके कंट्रीब्यूशन सामने आए हैं, वो चार पॉइंट्स डिस्कस किए. उसके बाद फिर हमने कुछ और इश्यूज़ डिस्कस किए, मसलन सिक्योरिटी का, क्या कोई सिक्योरिटी होनी चाहिए जब दो पार्टीज़ मुराबहा कर रही हैं, एक ने प्रोडक्ट लेकर दे दी है फाइनेंशियर ने और क्लाइंट ने जो कि बायर है उसने पैसे वापस करनी है, तो क्या उसको प्लेज किया जा सकता है, यकीनन उसके अगेन उसके कोलैटरल के तौर पर या मॉर्गेज के तौर पर प्रोडक्ट को यूज़ किया जा सकता है, लेकिन उसकी वैल्यू जो है वो प्रोडक्ट की वैल्यू से यकीनन कम नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर कोई डिफ़ॉल्ट जैसा इशू अराइज होता है तो वो उसकी रिकवरी कम अज़ कम जो प्रोडक्ट एज ए मॉर्गेज है उसको सेल करके रिकवरी प्रॉपर की जा सके. इसी तरह थर्ड पार्टी गारंटी भी इसमें एक ऑप्शन है, ये हमने डिस्कस किया. और अगर कोई डिफ़ॉल्ट कर जाता है तो उसकी क्या पनिशमेंट होनी चाहिए, क्या उसके क्या उसको जेल भेज देना चाहिए, या उसने जो प्रोडक्ट एज ए मॉर्गेज यूज़ किया है उसको सेल कर देना चाहिए, क्या. इसमें डिफरेंट ऑप्शंस हमने डिस्कस किए. एक ऑप्शन ये था कि डिपॉजिटर्स को जो प्रॉफिट दिया जाता है
उसके इक्विवेलेंट उससे रिकवरी की जाए, और या फिर एक और ऑप्शन यह है कि ये कोर्ट ऑफ लॉ को रेफर कर दिया जाए और वो डिसाइड करें। इसी तरह अगर मुराबहा अरेंजमेंट में किसी बायर ने प्रोडक्ट ली है और उसके फाइनेंशियल कंडीशंस जो हैं कुछ बेहतर हो जाते हैं और वो डिसाइड करता है कि 5 साल की मैच्योरिटी है, यानी 5 साल में उसने पैसे वापस करने हैं क्रेडिट में, तो वो 2 साल बाद उसके पास पैसे आ जाते हैं और वापस करना चाहता है, तो क्या उसको कोई उसका रिलीफ मिलेगा? ये हमने डिस्कस किया। ये डिपेंड करता है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के ऊपर, क्योंकि फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन इसको प्री कंडीशन नहीं बनाएगा। कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट ऐसा नहीं होगा, अगर ऐसा कोई रिलीफ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन देना चाहे अर्ली पेमेंट का कोई रिबेट वगैरह, तो वो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के ऊपर है, वो अपने सरकमस्टांसेस को और अपनी डिलीजेंस और अपने विजिलेंस को और अपने फाइनेंशियल कंडीशंस को देखते हुए जो रिलीफ देना चाहे ना देना चाहे वो कर सकता है। पाकिस्तान में क्या है, पाकिस्तान में कुछ हमारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं कि लोग अगर जैसे गाड़ियां आमतौर पे बहुत ली जाती हैं बैंकों से, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो इस्लामिक मोड्स ऑफ फाइनेंस प्रैक्टिस कर रहे हैं, उनमें भी जो प्रैक्टिकली हो रहा है वो ये कि फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को जब रिक्वेस्ट की जाती है 1 साल 2 साल 3 साल के बाद, सपोज 5 सालों में पैसे वापस करने हैं और 2 साल में फाइनेंशियल हालात जो है बेहतर हो जाते हैं, तो जब क्लाइंट रिक्वेस्ट करता है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को, तो वो उनके जो एम्प्लॉय हैं आमतौर पे ये ऑप्शन देते हैं कि आप 6 महीने का और रिलीफ ले लें, और 6 महीने में अगर आप जितने पैसे बाकी रहते हैं वो सारे वापस कर दें तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो बहरहाल ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के ऊपर है, जैसे मैंने कहा कि क्लाइंट उनको फोर्स नहीं कर सकता, और लेकिन इसकी वजह से क्लाइंट ये नहीं कह सकता कि मेरी प्राइस कम कर दें या मुझे डिस्काउंट दे दें, ये उनके ऊपर है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के ऊपर है, और रिलीफ देना चाहें ठीक है। कुछ बेसिक मिस्टेक्स हमने डिस्कस की, जैसे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस से जो मुराबा अरेंजमेंट के तहत पैसे लिए जाते हैं, वो बहुत सारे जो बिजनेसेस हैं वो अपनी कैश फ्लो सिचुएशन को बेहतर करने के लिए वो ले लेते हैं, और उनके जो डे टू डे बिजनेस हैं, ओवरहेड एक्सपेंसेस हैं, उनको पूरा करने के लिए वो ले लेते हैं, जो कि ठीक नहीं है। इनको कंट्रोल कैसे किया जा सकता है, प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन हो, ऑडिट का सिस्टम हो, ऑन द स्पॉट मॉनिटरिंग हो और फिजिकल इंस्पेक्शन हो, अगर ये चीज़ें बेहतर की जाए तो इन बेसिक मिस्टेक्स से बचा जा सकता है। इसी तरह कुछ और हमने बेसिक मिस्टेक्स डिस्कस की, जैसे ट्रांजैक्शन ओवर ट्रांजैक्शन, एक चीज़ परचेज कर ली गई उसके ऊपर पहले से ही जो क्लाइंट है या बायर है वो एज ए सेलर अपने आप को ट्रीट करके किसी तीसरे बायर के साथ, दूसरे बायर के साथ, चौथे बायर के साथ एग्रीमेंट कर ले, तो ये ठीक नहीं है। इस्लामिक फिक के मुताबिक बाय अलल बाय वैसे भी जायज़ नहीं है, और इन्हीं अल्फाज के साथ हमने फिर कंक्लूड किया। कंक्लूजन हमने बड़ी डिटेल से डिस्कस किए। तो डियर स्टूडेंट्स, ये दिस ब्रिंग्स अस टू द लास्ट स्लाइड रिलेटेड टू द कंक्लूजन ऑफ मुराबहा। आई होप दिस वाज हेल्पफुल, दिस लेक्चर वाज यूजफुल टू अंडरस्टैंड ऑल द रिलेटेड इश्यूज ऑफ मुराबहा एंड द कॉन्सेप्ट ऑफ मुराबहा। Thank you very much. Watch this video again and enjoy and learn how to apply Murabaha in practical life. Allah Hafiz. See you in the next lecture. By then, goodbye.